दिल्ली को दहलाने वाली जहरीली धुंध लगातार 7वें दिन भी आसमान में डटी हुई है, छाई हुई है। एयर क्वालिटी इंडेक्स यानी हवा की गुणवत्ता अभी भी खतरे के निशान से काफी ऊपर है। पटाखों और कंस्ट्रक्शन के काम पर रोक लगाने के बावजूद हालात में कोई सुधार होता दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि पराली का प्रहार कम होने नहीं लग रहा। जलती पराली की ग्राउंड रिपोर्ट हम आपको अब दिखाने वाले हैं। देखिए कैसे हमारी टीम वहां पहुंची और जलती आग के बीच में से ये रिपोर्टिंग की है। धुआं धुआं दिल्ली का गुनहगार कौन? मानसा में भारतीय किसान यूनियन डकोंदा के लोग लगातार ही खेतों को आग के हवाले कर रहे हैं, क्योंकि जिस तरह से धान की फसल कटाई हो रही है और कटाई के बाद जो फसल है उसको आग के हवाले कर दिया जाता है। और किसानों के कोहराम पर सरकार मौन। पॉल्यूशन का पराली कांड। दिल्ली की जहरीली हवा की वजह बताने और समझाने की जरूरत नहीं, तस्वीरें आपके सामने हैं। सरकार के सख्त निर्देश और कड़ी हिदायत के बावजूद हरियाणा और पंजाब के किसान जिस तरह अपनी खेतों में खुलेआम पराली फूंक रहे हैं, उससे यह तय हो चुका है कि आने वाले कई दिनों तक दिल्ली एनसीआर को राहत नहीं मिलने वाली। पराली की ये प्रलयंकारी आग और उससे फैलते हाहाकारी प्रदूषण की तस्वीरें तो आप तक लगातार पहुंच रही हैं, लेकिन आखिर इतने सख्त कानून और कार्रवाई के बावजूद किसानों का ये कोहराम थम क्यों नहीं रहा? इसी सच को जानने समझने के लिए न्यूज़ 24 की टीम पंजाब और हरियाणा की आग उगलती खेतों में उन किसानों तक पहुंची। सबसे पहले दिखाते हैं आपको पंजाब का पराली कांड। इस समय हम मानसा में ग्राउंड जीरो के ऊपर हैं, जहां पर मानसा के किसान लगातार ही खेतों में पराली को आग लगा रहे हैं। आप साफ देख सकते हैं कि किसान यूनियन के लोग लगातार ही हर एक खेत में जा रहे हैं और आग के हवाले कर रहे हैं। बेशक वो कहते हैं कि उनको 200 रुपये इसके लिए दिए जाएं, सब्सिडी दी जाए, क्योंकि इस फसल से उनका गुजारा नहीं हो पा रहा है और इसीलिए वो लगातार ही खेतों को आग के हवाले भी कर रहे हैं। ये तस्वीरें पंजाब के मानसा की हैं, जहां भैनी बाघा गांव में किसान सरकारी आदेश को धता बताकर खुलेआम पराली फूंक रहे हैं। पराली पर प्रतिबंध लगाने के सरकारी दावों के उलट सिर्फ मानसा में ही पिछले 72 घंटों में 1000 से भी ज्यादा पराली जलाने के मामले सामने आ चुके हैं। मानसा के किसानों का कहना है कि सरकार के सारे ऐलान और आश्वासन सिर्फ कागजों पर ही दौड़ रहे हैं। ऐसे में जब तक उन्हें प्रति क्विंटल धान पर कम से कम 200 रुपए की सब्सिडी नहीं मिलेगी, तब तक वो इसी तरह पराली जलाते रहेंगे। पंजाब के किसान केंद्र सरकार और पंजाब सरकार की नीतियों को लेकर विरोध प्रकट रहे हैं और यही कारण है कि खेतों को आग के हवाले करने के बाद लगातार ही नारेबाजी भी कर रहे हैं कि सरकार के खिलाफ के उनको पूरी तरह मुआवजा दिया जाए, क्योंकि इस जो भी उनकी फसल का उचित मूल्य है वो उनको मिल नहीं पा रहा है और लगातार ही वो पराली आग के हवाले करने में लगे हुए हैं। मानसा में पराली जलाते किसानों से बातचीत के बाद हमारे संवाददाता विशाल संगरूर पहुंचे। वहां भी वही तस्वीर देखिए। सैकड़ों एकड़ में जले हुए धान के ये खेत साफ बता रहे हैं कि पंजाब सरकार के कड़े निर्देश के बावजूद किस तरह यहाँ के किसान लगातार पराली जला रहे हैं। इस समय हम संगरूर बठिंडा हाईवे के ऊपर हैं, जहां का मंजर आपको दिखाते हैं कि किस तरह का मंजर इस समय दिखाई दे रहा है। बेशक पंजाब को इस पराली के धुएं ने अपनी चपेट में ले लिया है, लेकिन सैकड़ों एकड़ जो खेत हैं पराली को आग लगा दी गई है। और आप देख सकते हैं कि इस समय बेशक हाईवे के ऊपर से हम चल रहे हैं, लेकिन हाईवे के साथ साथ इस तरह के सैकड़ों एकड़ की तादाद में ऐसे खेत हैं जहां पर धान की पराली को आग के हवाले कर दिया गया है। बता दें कि पंजाब में इस साल 23 सितंबर से 27 अक्टूबर तक पराली जलाने के 12,027 मामले सामने आ चुके हैं। यानी पिछले साल के मुकाबले पराली जलाने के इस बार 2,427 ज्यादा मामले सामने आए हैं।
जबकि केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा देकर कहा है कि पंजाब और हरियाणा में पराली जलाने की घटनाओं में कमी आई है। बहरहाल पराली कांड की पड़ताल करते हुए न्यूज 24 की टीम पहुंची पटियाला बठिंडा हाईवे पर, जहां चारों तरफ आग ही आग, धुआं ही धुआं नजर आ रहा है। देख सकते हैं कि संगरूर के जो फार्म है जहां पर पराली को आग लगाई गई है, बीच में आपको लोग भी दिखाई दे रहे हैं, लेकिन जगह जगह बठिंडा से लेके पटियाला तक सुबह से लेके शाम तक आपको दिखा रहे हैं कि ग्राउंड जीरो पे किस तरह का आलम बना हुआ है। अब भी पराली को आग के हवाले कर रहे हैं। इनको ये नहीं पता, बेशक प्रशासन द्वारा बड़े बड़े दावे भी किए जा रहे थे कि इनके खिलाफ कार्रवाई कर दी गई है, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सेहत के साथ कितना खिलवाड़ किया जा रहा है और कितने दावे और वादों की सच्चाई ग्राउंड जीरो पे क्या है। ये पंजाब के सबसे बिजी रहने वाले हाईवे की हकीकत है। अंदाजा लगाइए कि दूर दराज के खेतों की क्या तस्वीर होगी। ये हाल तब है जब पंजाब सरकार दावा कर रही है कि लुधियाना एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में सैटेलाइट के जरिए पूरे पंजाब पर नजर रखी जा रही है। ये तस्वीरें पंजाब के ही बठिंडा चंडीगढ़ हाईवे की है। देखिए यहाँ दिन के समय भी कितनी गहरी धुंध है। आलम यह है कि कुछ मीटर दूर की सड़क भी दिखाई नहीं दे रही। ये पराली कांड का ही नतीजा है। बेशक दिल्ली को पॉल्यूशन ने अपनी लपेट में ले लिया है और कहा जा रहा था कि पराली का धुआं लगातार ही फैलता भी जा रहा है, और ऐसा ही हम आपको दिखा रहे हैं कि बठिंडा चंडीगढ़ हाईवे पे जहां पर 100 मीटर की विजिबिलिटी है और जो वाहन है उन्होंने अपनी लाइटें तक चला दी हैं, और पंजाब के किसान भी लगातार ही पराली जलाते भी जा रहे हैं, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अब दिल्ली ही नहीं पंजाब और हरियाणा के लोगों को भी धुएं ने अपने आगोश में ले लिया है। पराली की जहरीली धुंध ने सिर्फ दिल्ली एनसीआर ही नहीं, अब पूरे पंजाब और हरियाणा को भी अपनी आगोश में ले लिया है। बावजूद इसके सरकार सिर्फ दावों का दम भर रही है। आगे आपको दिखाएंगे हरियाणा का पराली कांड। बने रहिए हमारे साथ। विशाल अंग्रीश, न्यूज 24। तो आपने देखा पंजाब का पराली कांड की अब भी किसान लगातार पराली को जला रहे हैं, जिसकी वजह से दिल्ली एनसीआर में धुएं का गुबार है और लोगों को सांस लेने में तकलीफ हो रही है। क्या क्या दिक्कतें हो रही है वो भी न्यूज 24 आपको दिखा रहा है। बहुत